एक छोटे से गांव में मीरा नाम की एक नन्ही चिड़िया रहती थी। उसके पंख बहुत छोटे थे, इसलिए वह ज्यादा ऊंचा नहीं उड़ पाती थी। बाकी सब चिड़िया आसमान में दूर दूर तक उड़ती और मीरा नीचे बैठकर बस उन्हें देखती रहती। मीरा का सपना था सबसे ऊंचे पहाड़ की चोटी तक उड़ना। एक दिन उसने अपनी माँ से कहा, माँ, मैं भी सबसे ऊंचे पहाड़ तक उड़ना चाहती हूँ। माँ मुस्कुराई और बोली, बेटी, सपने बड़े हो तो डर मत, मेहनत से सब संभव है। मीरा रोज सुबह अभ्यास करने लगी। पहले दिन थोड़ा ऊपर उड़ पाई, दूसरे दिन उससे थोड़ा ज्यादा। कई बार गिरी, लेकिन फिर उठी। गांव के जानवर हंसते थे, इतनी छोटी चिड़िया क्या पहाड़ तक जाएगी। लेकिन मीरा ने हार नहीं मानी। एक दिन तेज हवा चली, मीरा ने पूरे जोर से पंख फैलाए और उड़ान भरी। और देखते देखते वह पहाड़ की चोटी पर पहुंच गई। नीचे पूरा गांव छोटा सा दिख रहा था। मीरा की आंखों में खुशी के आंसू थे। उसने खुद से कहा, अगर हिम्मत हो तो सपना सच हो जाता है। और उस दिन से मीरा पूरे गांव की प्रेरणा बन गई।